होममेड रेमेडीज़ फॉर ड्राई कफ। सूखी खांसी के लिए 5 घरेलू उपाय। नंबर 1, गर्म पानी प्लस शहद। नंबर 2, हल्दी प्लस काली मिर्च। नंबर 3, अदरक प्लस नमक। नंबर 4, घी प्लस काली मिर्च। नंबर 5, नमक प्लस पानी। तो आइए जानते हैं इनके विस्तार में। सूखी खांसी होने के लिए एलर्जी से लेकर वायरस तक कई कारण हो सकते हैं। इस तरह की खांसी आमतौर पर बलगम वाली खांसी की तुलना में ज़्यादा दिनों तक रहती है, लेकिन राहत वाली बात इसमें यह है कि इसे घरेलू उपचार से ठीक किया जा सकता है। तो आइए जाने ये 5 घरेलू उपाय। नंबर 1, गर्म पानी प्लस शहद। शहद का उपयोग सूखी खांसी से राहत दिला सकता है। दरअसल शहद में जीवाणुरोधी गुण होते हैं जो जलन को कम करने, गले को कोट करने में मदद कर सकता है। आप दिन में कई बार 1 चम्मच शहद का सेवन कर सकते हैं। इसे चाय या पानी में मिलाकर पी सकते हैं। नंबर 2, हल्दी प्लस काली मिर्च। हल्दी में करक्यूमिन होता है, एक यौगिक जिसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल गुण मौजूद होते हैं, जिसकी वजह से यह सूखी खांसी सहित कई स्थितियों में फ़ायदेमंद होता है। काली मिर्च के साथ लेने पर करक्यूमिन रक्त प्रवाह में अच्छे तरह से अवशोषित होता है। आप संतरे के रस जैसे पेय में 1 चम्मच हल्दी और 1/8 चम्मच काली मिर्च मिलाकर इसका सेवन कर सकते हैं। नंबर 3, अदरक प्लस नमक। अदरक में बैक्टीरिया को नष्ट करने वाला गुण मौजूद होता है। ऐसे में यह सूखी खांसी से राहत दिलाने में सहायता कर सकता है। अदरक के छोटे से टुकड़े को लेकर उस पर 1 चुटकी नमक छिड़ककर या शहद लगाकर इसे दांतों के नीचे दबा लें। इस तरह अदरक का रस धीरे धीरे मुंह के अंदर जाने दें। करीब 5 से 7 मिनट रखने के बाद कुल्ला कर लें। नंबर 4, घी प्लस काली मिर्च। घी में एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं। यह गले को नरम रखने का काम करता है। यदि आप घी में काली मिर्च पाउडर को मिलाकर खाएं तो आपको सूखी खांसी में बहुत आराम मिल सकता है। नंबर 5, नमक प्लस पानी। नमक के पानी से गरारे करने से सूखी खांसी के कारण होने वाली परेशानी और जलन को कम करने में मदद मिलेगी। नमक का पानी मुंह और गले में बैक्टीरिया को मारने में भी मदद करता है। ऐसा करने के लिए 1 बड़े गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच टेबल यानी छोटा चम्मच नमक घोलें, फिर दिन में कई बार गरारे करें। तो ये वीडियो आप सभी को कैसी लगी? आई होप आप सभी को पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और
जो न्यू लोग इस वीडियो को देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को जल्दी से जल्दी मिले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। Thanks for watching.